हेलो फ्रेंड्स, कंपटीशन क्रैकर में एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। वेलकम बैक। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे बिगेस्ट न्यूज़ 2018 की। जो भी गवर्नमेंट जॉब के पेपर दे रहे हैं या आगे अप्लाई करना चाहते हैं 2018 में, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कंप्लीट डिटेल्स ले पाएँ और ये वीडियो आपके काम आ पाए। बहुत ही ज़्यादा वैकेंसीज आने वाली हैं 2018 में, तो इस वीडियो को एंड तक देखें और कंप्लीट डिटेल्स लें। अगर आपने मेरे चैनल कंपटीशन क्रैकर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप कोई भी लेटेस्ट वीडियो मेरी मिस ना कर पाएँ। ठीक है, अब हम बात करने वाले हैं न्यूज़ के बारे में। ठीक है, तो न्यूज़ जो है एसएससी के रिगार्डिंग है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ठीक है, इनका जो एनुअल कैलेंडर होता है एग्ज़ामिनेशंस का, जो टेंटेटिव है, ठीक है, जो 2018 में होने हैं एग्ज़ाम, उसका इन्होंने टेंटेटिव कैलेंडर जारी कर दिया है। तो जितने भी इनके एग्ज़ाम होते हैं लाइक एसएससी जेई हो गया, एसएससी सीजीएल हो गया, एसएससी सीएचएसएल हो गया, एसएससी जूनियर ट्रांसलेटर हो गया, एसएससी सीपीओ हो गया, तो जितने भी इनके वैकेंसीज एग्ज़ाम होते हैं थ्रू आउट द ईयर, तो उसका इन्होंने टेंटेटिव यानी कि इस डेट को आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम होंगे। तो उस हिसाब से आप तैयारी अभी से शुरू कर सकते हैं और इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं इन एग्ज़ाम को। तो चलिए फ्रेंड्स, पूरी डिटेल बता देता हूँ एग्ज़ाम वाइज। पहले हम बात करेंगे 2018 के एग्ज़ाम्स की। ठीक है, और 2018 में पहले बात कर लेते हैं एसएससी सीपीओ के एग्ज़ाम की। तो एसएससी सीपीओ का यानी रिक्रूटमेंट ऑफ एसआई इन सीआईएसएफ एंड दिल्ली पुलिस। ठीक है, तो इसकी नोटिफिकेशन जो है 3 मार्च को आएगी। ये नोटिफिकेशन डेट है, एडवर्टाइजमेंट जो है, और ये अप्लाई करने की लास्ट डेट है। और ये जो है टीयर 1 एग्ज़ाम की डेट्स हैं, यानी इस दिन एग्ज़ाम होंगे। तो 4 जून 2018 से लेके 10 जून 2018 तक आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं एसएससी सीपीओ टीयर 1। ठीक है, और अब इसके टीयर 2 की बात कर लेते हैं, किस दिन कौन कौन सी डेट्स हैं। तो टीयर 2 की अगर बात करें तो ये रहा पेपर 2। ठीक है, तो ये होगा 1 दिसंबर 2018 को। ठीक है, और जी हाँ, आगे बात कर लेते हैं दूसरे एग्ज़ाम की। दूसरा सबसे बड़ा एग्ज़ाम है एसएससी सीजीएल 2018, जिसके लिए बहुत सारे जने वेट करते हैं। ठीक है, तो ये इसका टीयर 1 जो है, इसकी नोटिफिकेशन आएगी 21 अप्रैल को और एग्ज़ाम होगा इसका 25 जुलाई से लेके 20 अगस्त तक। ठीक है, अब इसके टीयर 2 की बात कर लेते हैं। टीयर 2 एग्ज़ाम जो है इसका, अगर आप देख रहे हैं ये रहा टीयर 2 एंड 3 सीजीएल 2018, ये होगा 27 नवंबर से लेके 30 नवंबर 2018 के बीच में। ठीक है, अब टीयर फोर्थ देख लेते हैं इसका। टीयर 4 इसका स्टेटस है, तो इसके बारे में आपको बाद में बताया जाएगा जब भी ये होना होगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे इससे नेक्स्ट एग्ज़ाम की, जो कि है आपका CHSL। ठीक है, तो CHSL अगर आप देखें, ये रहा कंबाइंड हायर सेकेंडरी एग्ज़ाम 2018 टीयर 1, इसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी 3 नवंबर 2018 को। और इसकी जो एग्ज़ाम डेट्स हैं वो नोटिफाई करेंगे लेटर, मतलब बाद में आपको बता दिया जाएगा। और टीयर 2 एग्ज़ाम की भी डेट्स बाद में नोटिफाई की होंगी। ठीक है, तो अब इससे नेक्स्ट एग्ज़ाम पे चलते हैं हम। ये रहा स्टेनोग्राफ़र एग्ज़ाम। ठीक है, स्टेनोग्राफ़र का एक ही एग्ज़ाम होगा। इसकी नोटिफिकेशन आएगी 7 जुलाई को और 4 सितंबर से लेके 8 सितंबर तक ये एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट एग्ज़ाम इज़ जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर। ठीक है, और जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के टीयर 1 की बात कर लेते हैं हम पहले। तो टीयर 1 की अगर बात करें तो ये रहा पेपर 1। ठीक है, इसकी नोटिफिकेशन आएगी 2 जून 2018 को और एग्ज़ाम होगा 26 अगस्त 2018 को। ऐसे ही अगला एग्ज़ाम है आपका, और स्टेनोग्राफ़र हो गया। ठीक है, जी हाँ, MTS एग्ज़ाम, मल्टीटास्किंग ऑफिसर। ठीक है,
जो नॉन टेक्निकल MTS एग्ज़ाम ऑफिसर इनको चाहिए होते हैं, ठीक है, जो मल्टीटास्क कर सकें इनके वेरियस ऑफिस में, सेंटर के अंडर, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जितने भी ऑफिस आते हैं, ठीक है। तो उसके लिए जो स्टाफ चाहिए होता है उसकी नोटिफिकेशन आएगी 4 अगस्त 2018 को, और दिसंबर और जैन, ये दिसंबर 2018 और जैन 2019 इसके आसपास इसका एग्ज़ाम होगा आपका Tier 1 का, ठीक है। बाकी जो डेट्स हैं इसके बाद बताई जाएंगी इसके बाकी एग्ज़ाम्स की। अब बात कर लेते हैं एक और मेजर एग्ज़ाम जो इंजीनियर्स के लिए है, जो कि है SSC JEE, यानी सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, ठीक है। और इसका Tier 1 यानी पेपर 1 इसकी नोटिफिकेशन आएगी 1 सितंबर को, और एग्ज़ाम आपका Tier 1 होगा 14 नवंबर से 20 नवंबर के बीच। और इसका बाकी डेट्स इसके बाद में बताई जाएंगी, ठीक है, बाकी टीयर जो होंगे। एंड ये था 2018 के एग्ज़ाम, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ और जो इसके एग्ज़ाम होते हैं, जो करंट एग्ज़ाम चल रहे हैं, ठीक है। तो करंट एग्ज़ाम के बारे में अगर बात करें तो ये 2017 का जो CGL है, 2017 का CGL Tier 1 तो हो गया था आपका अगस्त 2017 में, लेकिन Tier 2 का भी होना है। तो वो डेट्स हैं ये रही 17 to 21 Feb। पेपर 1 की टाइमिंग है 10:30 से 12:30, पेपर 2 की टाइमिंग है 3:15 से 5:15। ऐसे ही 22 फरवरी को जो एग्ज़ाम है पेपर 3rd, ठीक है, 10:30 to 12:30 और 3:15 to 5:15, 4 शिफ्ट्स में ये एग्ज़ाम होगा 17 से 21 और 22 को, ठीक है। ऐसे ही इसका जो Tier 4 है उसकी जो डेट्स आएंगी वो आपको बाद में ये नोटिफाई कर देंगे। और अगर आप देखें CHSL, ठीक है, तो जी हाँ सॉरी CGL का Tier 3 जो है 31 मार्च को होगा। CHSL जो 2017 में है, Tier 1 अभी होना है, तो 4 अप्रैल 2018 से लेके 26 अप्रैल 2018। ऐसे ही JEE और इसका SSC JEE का जो Tier 2 होना है वो है 29 अप्रैल 2018। इस तरह से जी हाँ, बस यही एक एग्ज़ाम थे 2017 के जो पेंडिंग एग्ज़ाम हैं और 2018 के जो आने वाले एग्ज़ाम हैं। तो ये थे आपके टेंटेटिव कैलेंडर, यानी इन डेट्स के बीच में आपका एग्ज़ाम हो सकता है। बाकी आप देख सकते हैं इन्होंने दिया हुआ है CBE मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, DES मतलब डिस्क्रिप्टिव पेपर, और ठीक है बाकी आप देख सकते हैं जो जो आपको इस नोटिफिकेशन में देखना है। अब बात ये है कि आपको डेट्स पता चल चुकी हैं, यानी महीना पता चल चुका है, तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। धीरे धीरे अपनी तैयारी करें, मेहनत करें, डटे रहें, हिम्मत ना हारें, ज़रूर आपको कामयाबी मिलेगी, सफलता आपके कदम छुएगी। आपको बेस्ट ऑफ लक इन एग्ज़ाम्स के लिए। ये थी आज की सबसे बिगेस्ट न्यूज़, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करें। कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, पूछ लें कमेंट सेक्शन में जाके। तो और अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद और थैंक यू।